जो है इस गाड़ी को मैं कंप्लीट करके ले लिया हूँ, क्योंकि इसका जो है टाइमिंग बेल्ट टूट गया था और ये गाड़ी जो है काफ़ी ज़्यादा हैंटिंग कर रहा था स्टार्टिंग के बाद। तो अभी देख सकते हैं कि पूरा जो है टाइमिंग बेल्ट मैं लगा के लिया हूँ। ये टेस्नर, ये जो आइडल बेयरिंग है ये नया डाला हूँ और इसका बेल्ट भी नया है और इधर टेस्नर का जो बेयरिंग होता है ये भी नया है और अंदर का भी एक बेयरिंग जो है ये बैलेंसर का, इसके अंदर भी हमने बेल्ट जो है रिप्लेस किया है और इसके अंदर 2 HLA डाला हूँ और ये रहा अभी कंप्लीट हो गया है। अभी स्टार्ट करके देखता हूँ गाड़ी हमारा स्टार्ट होने के बाद कैसा कर रहा है ये। और इसका जूना वाला ये रहा, ये देख रहे हैं किस तरह से टूटा हुआ था ये। इसका सारा चीज़ हम रिप्लेस किए हैं। तो अभी स्टार्ट करता हूँ गाड़ी को। ला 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 खलास। तो क्या होता है ना, इसका जो अपना डीजल जो पाइप होता है इसका खोलना होता है, इसकी वजह से जो है डीजल जो थोड़ा लेट में जाता है इसके अंदर। अभी देख सकते हैं हमारा गाड़ी जो थोड़ा भी हंटिंग नहीं कर रहा है, ज़रा सा भी हंटिंग नहीं है। अभी मैं इसको बंद करता है और फिर जो है पूरा कंप्लीट जो है इसका मैं लगाता हूँ। क्या फ़ायदा बेल्ट माफ़ी हाँ बस ada sugul batin ada kullu ada tertib बस ada शक्कर से यार खलास माफ़ी मोया था दी थी ना जियो माफ़ी मोया बाद में मुश्किल था माफ़ी मोया वाइट से ला शक्कर सुरा। तो अभी गाड़ी बंद कर दिया। सुगुल वन मोर सुगुल अभी देखता है बैटरी डाउन है इसका, डाउन बस खलास रखा बात चार्जिंग बतरिया। तो अभी इसका पूरा जो है कंप्लीट करके ले लेता हूँ मैं।